हाय फ्रेंड, आशा करते हैं आप सब ठीक है। आपके सारे बात भी बहुत अच्छे हैं और मैं हूँ राज। आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल बाज बीडर। तो चलिए आज आपको बताऊंगा जो सॉफ्ट फूड देते हैं हम बजरी को, कॉकटेल को, फिंचेस को, तो ये लॉकडाउन की वजह से वो देना थोड़ा बढ़ाना पड़ेगा और ये सीड्स मिलना थोड़ा मुश्किल हो जाएगा। अभी तो अभी भी बहुत जगह पर सीड्स नहीं मिल रहा सही से। मुझे बहुत लोगों ने बोला कि हमारे यहाँ पर सीड्स नहीं मिल रहा, क्या करूँ। और अभी लॉकडाउन जो है और 3 मई तक चलेगा, तो इसलिए और भी थोड़ा प्रॉब्लम होगा सब सीड्स को लेकर। फिर कोई भी बात का सीड्स बोलो तो सब कुछ लेकर प्रॉब्लम होगा। या लॉकडाउन उठ जाने के बाद भी ट्रांसपोर्ट के स्टॉप होने की वजह से भी मार्केट में सीड्स जो है वो थोड़ा कम मिलेगा। तो आप लोग क्या कर सकते हो कि इसके आपके पास जो सीड्स है वो ज़्यादा दिन चले, इसलिए आपको सॉफ्ट फूड यूज़ करना पड़ेगा। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि सॉफ्ट फूड का जो चार्ट है, कैसे कैसे फिंच बाट को किस तरह से हम सॉफ्ट फूड यूज़ कराते हैं सीड कम देने के लिए। कॉकटेल को भी और लाभ बाट को भी और बजरी को भी अलग अलग से बताएंगे, अलग अलग बाट्स को कैसे हम देते हैं कौन सा फूड। तो पहले और एक चीज़ आपको बता दूं, वीडियो को अच्छा लगे तो लाइक देना, चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना। और आज 4 बजे मैं लाइव आऊँगा दोबारा। हर बुधवार को मैं लाइव आने का सोचा हूँ। तो ज़्यादा देर के लिए नहीं, 10-15 मिनट के लिए जितना देर हम क्वेश्चन मिलेगा मुझे। तो आप लोगों को छोटे छोटे जो क्वेश्चन है इसका आंसर देने के लिए मैं लाइव आता हूँ। तो आज भी मैं आऊँगा 4 बजे। तो आप लोगों को जो क्वेश्चन होगा तो आप वहाँ पर आके मुझसे पूछ सकते हैं। तो चलिए टॉपिक की तरफ चलते हैं। तो पहले हम फिंच बाट से शुरुआत करते हैं कि फिंच बाट का हम कौन सा सॉफ्ट फूड यूज़ कराते हैं, अभी कौन सा सॉफ्ट फूड यूज़ कर रहा हूँ और कैसे यूज़ कर रहा हूँ। तो चलिए, तो सॉफ्ट फूड में 2-3 दफ़ा देता हूँ। पहले तो आपको बताऊँ कि चीरा होता है, चीरा जो हम भिगो के खाते हैं, पानी भिगो के। तो हम सुबह जब एकदम फास्ट मॉर्निंग में जब मैं घर में आता हूँ, सेटअप में आता हूँ, तब भी वो सीड्स निकाल देता हूँ बाहर। रात में देखिए, मैंने सीड्स रात में दे के रखता हूँ। गर्मी के वक्त भी मैं लाइट ऑफ रहता है इसलिए मैं सीड्स दे के रहता हूँ, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और फास्ट मॉर्निंग में मैं जब मेरा सेटअप में आता हूँ तब मैं चीरा जो है भिगो के दे देता हूँ, वो 4, 5 या 6 बजे के आसपास। और उसके बाद पानी तो दे देता हूँ फास्ट सुबह पानी, और वो सॉफ्ट फूड चीरा भिगो के देता हूँ। और 9 या 10 बजे के तरफ में बॉइल्ड राइस जो है अभी मैं हर रोज़ देता हूँ। मैं तो सबको रिकमेंड करता हूँ कि अभी गर्मी में 2 दिन दे, लेकिन अभी सीड्स का कमी के वजह से मैं हर रोज़ दे रहा हूँ। 9 से 10 बजे के आसपास मैं अभी जो है बॉइल्ड राइस दे रहा हूँ अपने फिंच को खाने में। और उसके साथ ही मैं सीड दे देता हूँ। सुबह सीड्स बाहर निकाल लेता हूँ और सुबह चीरा देता हूँ। जो सारे बच्चे हैं छोटे छोटे, उनको वो लोग फीड करा देते हैं और खुद भी थोड़ा थोड़ा खा लेते हैं। और 9 से 10 बजे हम बॉइल्ड राइस देते हैं और सीड्स भी देते हैं। सीड्स का जो है मिक्स अभी थोड़ा सा थोड़ा कम दे रहा हूँ। पैडी वगैरह वो सब कुछ मेरे पास पहले से था, वो सब कुछ ज़्यादा यूज़ कर रहा हूँ। आप लोग भी ऐसा करना, क्योंकि अभी तो कंगी मिलना प्रॉब्लम हो जाएगा। और ये जो मैंने बॉइल्ड राइस दिया, ये पूरा दिन थोड़ा थोड़ा करके सारे बार अपने हिसाब से खाता रहेगा और जो है सीड्स भी थोड़ा थोड़ा खाते रहेगा। इससे आपको सीड्स कम खाएगा, सॉफ्ट फूड ज़्यादा खाएगा। सुबह तो आपने चीरा खिला के उनका भूख मिटा दिया, फिर बॉइल्ड राइस भी दे रहे हो, वो भी बहुत अच्छा सॉफ्ट फूड है। और एक चीज़ जो आप सीड्स रहने दो, उसके बाद पानी भी रहेगा। और जो है आप 3 से 4 बजे के टाइम आपको ग्रीन वेजिटेबल देना है। जैसे कि मैं हर रोज़ कलमी साग जो है, हमारे यहाँ पर है वाटर स्पिनिच, हम इंग्लिश में बोलते हैं। कलमी साग हम छोटा छोटा करके पीसेस करके देते हैं। इससे भी वो लोग खाते हैं। ठीक है, वो लोग जितना भी खाते हैं आपका सीड्स उतना कम खाएगा। ठीक है, ये आप ध्यान में रखना। तो ये ऐसे पॉसिबल आप हर रोज़ दे सकते हो। अभी गर्मी का टाइम है, कोई प्रॉब्लम नहीं है कि आपको ग्रीन वेजिटेबल देने में और बॉइल्ड राइस देने में। तो आप बॉइल्ड राइस में थोड़ा प्रॉब्लम होगा, लेकिन क्या करें, अभी तो सीड्स नहीं मिल रहा। इसलिए आप ऐसा ही कंटिन्यू करें कि पहले आपको बताऊँ 6 बजे आप चीरा दो भिगो के, और सिर्फ चीरा सीड्स बाहर निकाल दो। 8 से 9 बजे जो है बॉइल्ड राइस, उसके साथ सीड्स सब कुछ डालो और ऐसे रहने दो। और 3 से 4 बजे आपको ग्रीन वेजिटेबल डालना होगा, आपको बात को प्रोवाइड कराना होगा। अब चाहे तो वीकली 1 बार या 2 बार जो है एक फूड भी दे सकते हैं।
और चींटियों का अंडा मैं जो दिखाया वो भी एक बार वीकली एक बार दे सकते हैं। गर्मी में कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, इससे आपका जो बार्ड्स है दाना कम खाएगा और आपका 2 दिन का दाना आप 3 दिन कर सकते हो। मैं अभी यही प्रोसीड्योर यूज़ कर रहा हूँ। आप लोग सोचेंगे कि भाई बार्ड्स को ऐसे क्यों खिलाए, देखिए अभी कोई रास्ता नहीं है हमारा सामने, ये करना ही पड़ेगा। तो चलिए हो गया। अभी बजरी के चलते बजरी को सबसे पहले देखिए, बजरी को आप फास्ट सुबह एकदम 6 बजे मैं जो सीड से वो बाहर निकाल देता हूँ और उसको अभी बॉयल करके मैं रखता हूँ, बॉयल करके ले आता हूँ। जो गंदुम होता है गम हम बॉयल करके अपने बजरी को देते वो देने से क्या होता है, वो जो खुद भी थोड़ा सा खाते हैं और अपने जो छोटे छोटे बच्चे होते हैं हंडी में उनको भी फिट करा देते, फास्ट सुबह फिट करा देते। और उसके बाद सेम प्रोसीड्योर फिंच की तरह 8-9 बजे हम जो है बॉयल्ड राइस देते, उसके साथ थोड़ा सा विटामिन वगैरह यूज़ करते हैं, कभी कभी हजमी का मेडिसिन। क्योंकि देखिए सुबह हम गंदुम दे रहे हैं, मतलब गम दे रहा है, उसके साथ कभी कभी भुट्टा भी दे देता हूँ मैं थोड़ा सा। ये सब देने से उसका लूज मोशन हो सकती है, पेट का प्रॉब्लम हो सकती है। इसकी वजह से हमें कुछ विटामिन बी कॉम्प्लेक्स के साथ जो डाइजेस्टिव मेडिसिन आता है जैसे कार्बोजाइम नियोपेक्टिन, ये सब कुछ भी अभी यूज़ करना पड़ रहा है। जो लोग बर्ड ब्रीडर होते हैं इनके पास तो मेडिसिन पड़ा रहते हैं सब हर वक्त के लिए, तो आप लोग भी हो सके तो ये मेडिसिन का कुछ कोर्स करा दे। तो ये हो गया। पहले मैं गम जो है भिगो के देता हूँ और कभी कभी उबाल के देता हूँ और 8-9 बजे बॉयल राइस देता हूँ फिंच की तरह ही, वो भी बहुत अच्छे खाते हैं। और उसके साथ सीड और जो मैं कलमी साग बोला वो भी देता हूँ 3 से 4 बजे। आज कलमी साग दिया, कल कोई और साग, कोई और वेजिटेबल, बजरी तो बहुत सारे वेजिटेबल खाते हैं, ऐसा ऑल्टरनेट करके मैं देता रहता हूँ। और ऐसा करने पर भी आपका जो 2 दिन का सीड्स बजरी के लिए भी आप 3-4 दिन यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, आप तो सीड मिक्स में भी थोड़ा कंजंक्शन करिए, मतलब कि पैडी वगैरह कुछ मिलाइए, क्योंकि अभी तो कंगनी मिलना थोड़ा मुश्किल है। आपका अगर 2 दिन का दाना जो है 3-4 दिन हो तो आपका ही भला होगा। ठीक है, बाद में जब अवेलेबल हो जाएगा सीड्स तो आप दोबारा सही कर देना, इतना सॉफ्ट फूड मत देना क्योंकि इतना सॉफ्ट फूड देना सही नहीं है बात को, लेकिन कुछ दिन तो आप ऐसे चला सकते हो। तो चलिए अभी चलते हैं कॉकटेल। और एक चीज़ बताऊँ कि कॉकटेल और लव बर्ड का सेम प्रोसीड्योर है, इसमें कोई आपको दो राय नहीं। कॉकटेल का भी जो आप सीड्स यूज़ करेंगे, सीड मिक्स जो सॉफ्ट फूड हो लव बर्ड के लिए भी एकदम सेम होना चाहिए। ठीक है, मैं तो सेम यूज़ करता हूँ, उनके लिए कोई अलग से नहीं बनाता। अभी आपको कॉकटेल के लिए मैं क्या यूज़ करता हूँ, कॉकटेल के लिए मैं एकदम सुबह मतलब कि 6 बजे जब मैं आता हूँ अपने सेटअप में, तब वो मैं काला चने मतलब छोला जो होता है और रात में भिगो के रखता हूँ। अब छोला जब लेंगे, छोला का दाम में अभी तो मैं खरीदता था 52 रुपीज़ या 50 रुपीज़, कभी 50 लेता था, कभी 52 रुपीज़ केजी लेता था। अभी रिसेंटली मैंने खरीदा 65 रुपये केजी लिया, और उसके बाद जब मैं खरीदा 2 दिन पहले 80 रुपये केजी लिया, मतलब कि दुगना हो गया। तो फिर वो भी थोड़ा सा मैं स्टॉक करके रखा हूँ कि बाद में मिले ना मिले प्रॉब्लम हो जाएगा। ठीक है, तो स्टॉक करके मैंने रखा हुआ, क्योंकि मुझे तो कॉकटेल बहुत सारा है, मुझे बहुत लगता है, इसलिए मैं छोला जो है काला चना वो ज़्यादा खिला रहा हूँ। सुबह एकदम सुबह आके सीड्स बाहर निकाल के मैं देता हूँ काला चना ज़्यादा करके। ठीक है, बहुत ज़्यादा देता हूँ, वो लोग खाने के बाद भी रह जाता है। उसके बाद उसी तरह मैं जब 8-9 बजे अपने सेटअप में आता हूँ दोबारा, तो उस टाइम में मैं देता हूँ वो गम जो है गंदुम, वो कभी कभी उबाल के लाता हूँ बजरी के लिए, वो देता हूँ, या कभी कभी भिगो के रखता हूँ। 2 दिन भिगोने के बाद देना पड़ता है, एक दिन में जो गंदुम होता है नरम नहीं होता। ठीक है, वो मैं देता हूँ कॉकटेल को थोड़ा 2 दिन भिगो के, कभी कभी उबाल के, जब टाइम नहीं मिलता उबाल भी लेते और उबाल के लाते हैं। उसके साथ हम जो भुट्टा होता है, अभी तो कच्चा भुट्टा नहीं मिल रहा, जो मार्केट में भुट्टा मिलते हैं वो लाके उबाल के रखते हैं और भिगो के भी देते हैं हम कभी कभी। 2 दिन 3 दिन भिगोने के बाद वो भी नरम हो जाता है, बर्ड्स जैसे खा सकते हैं इस तरह। हम बहुत ज़्यादा नरम करेंगे तो लोग नहीं खाएगा, एकदम बहुत नरम हो गया तो लोग नहीं खाएगा, इसलिए आप थोड़ा सा हार्डी टाइप का रखिए और थोड़ा सा ही नरम बनाएं। तो देखिए काचा भुट्टा जैसे हो तो ऐसे ही बनाएं।
तो मैं वो देता हूँ गंदम के साथ भुट्टा मिक्स करके 8-9 बजे वो उनको प्रोवाइड कराता हूँ ज़्यादा करके, ठीक है। और जो मैंने काला चना दिया सुबह, वो जिस मटकी में बच्चे रहते हैं उनको फीड करा देता है, इनफ फीड, बहुत ज़्यादा फीड का, वो खुद भी थोड़ा सा खा लेता है। इसलिए वो जब 8-9 बजे मैं जब सीड्स भी देता हूँ, उसके साथ जो मैंने जो गंदम और जो कुछ भुट्टा में देता हूँ वो भी पूरा दिन चलता है। और सेम प्रोसीड्यूर बीन्स की तरह, बजरी की तरह 3 बजे या 4 बजे मैं जो ग्रीन वेजिटेबल यूज़ करता हूँ उन लोगों के लिए वो भी देता हूँ, क्योंकि वो लोग शाम को भी एक टाइम खाने आते हैं, तो उससे पहले ग्रीन वेजिटेबल देने से उसका वो ग्रीन वेजिटेबल खाएगा, फिर दाना थोड़ा कम खाएगा, ठीक है। और अभी जो सीड्स में जो आप लोग बनाएंगे तो उसमें पैडी थोड़ा ज़्यादा दें, क्योंकि पैडी तो अवेलेबल, मतलब कि धान जो है अभी सब जगह अवेलेबल है, और उसका प्राइस भी इतना ज़्यादा नहीं है, इसलिए आप थोड़ा धान ज़्यादा करके सीड मिक्स में दे सकते हैं। कॉकटेल भी धान मतलब पैडी बहुत अच्छा से खाते, आप लोग भी इसे इजीली यूज़ कर सकते। और लाभबट के लिए भी ऐसा एकदम सेम है। तो चलिए मैं कैसे यूज़ करता हूँ, अभी लॉकडाउन तो बहुत और कुछ दिन बढ़ गया, इतने दिन तो मैं इस प्रोसीड्योर में यूज़ करूँगा। आपको भी अगर ऐसा करना है तो आप इस प्रोसीड्योर में, सेम प्रोसीड्योर में यूज़ कर सकते हैं। और वीडियो का अच्छा लगे लाइक देना, और चैनल में नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना। और भी कोई आपको जानकारी चाहिए होगा तो मुझे कमेंट में बताना, मैं आपको इन्फॉर्मेशन दे दूँगा।